Jet planes in the night sky with you. Hi friends, welcome back to my channel. तो आज हम एक वॉल पेंटिंग देखने वाले हैं। ये जो मेरे पीछे जो वॉल पेंटिंग है, ये मैंने खुद बनाई है। तो ये मकाऊ बर्ड है और ये उसी ब्रीड का अलग पंछी है। तो हम ये दो बर्ड्स आज देखेंगे। तो चलो सबसे पहले बात करते हैं इस वाले मकाऊ की। स्टार्टिंग मैंने स्टार्ट किया, इसकी परछाई जो है इससे मैंने स्टार्ट किया था। ग्रे कलर मैंने रेडीमेड शेड नहीं बनाई ली, मैंने शेड बनाई है इसकी। और इसमें वाइट ज़्यादा क्वांटिटी डालनी है वाइट की। उसके बाद ये पूरा एक दिन तक सूखने दिया। इसके बाद मैंने ये मकाऊ बनाना स्टार्ट किया। सबसे पहले इसका मुंह बनाया ऊपर का, बाद में फिर नीचे की बॉडी बनाई, उस पर फर तैयार किया, नीचे भी फर तैयार किया। अगर आप जूम करके देखोगे तो आपको फर दिखेगा। अब आपको फर दिख रहा होगा, तो देखो ऐसा कुछ मैंने फर बनाया है। और फिर इधर वुडन फिनिश जैसा मैंने एक कलर दिया, उससे मैंने ये नीचे की शेड बनाई है। बाद में फिर ये ब्राउन प्लस ब्लैक यूज करके यार इसकी बॉर्डर्स तैयार किए हैं। इसके बाद मैंने दो दिन ही सूखने दिया। इसके बाद मैंने स्टार्ट किया दूसरा बर्ड। हमें बिल्कुल भी जल्दबाजी नहीं करनी है, हमें धीरे धीरे बनाना है ध्यान दे के। तो इसका ट्यूटोरियल अपने चैनल पे आ जाएगा, तो आप देख लेना। तो मैंने सबसे पहले इसका मुंह बना लिया, बाद में फिर रेड कलर की पूरी बॉडी बनवा ली। उसके बाद मैंने ये ऑरेंज और ब्लू कलर के उसके फेदर्स बना लिए। उसके बाद उसके ये मैंने इसके पैर बना लिए वाटर कलर से। बाद में ये जो परचाई जो है इसकी, ये मैंने सबसे पहले बनाई, ये बताना भूल गया। ये मैंने बनाई, इसको बनाने में मुझे कुछ आधा ही घंटा लगा। इन्हें मैंने एक दिन सूखने दिया। इसके बाद इसकी आईज बनाई, फिर यहाँ ब्लू की शेड दी थोड़ी सी, और यहाँ थोड़ा सा फर बनाए। और ऐसे मैंने कुछ बनाया है ड्राइंग। ये ड्राइंग आपको मेरा ये ड्राइंग कैसे लगा तो ये आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही था। मकाऊ की वॉल पेंटिंग, ये मेरी थर्ड वॉल पेंटिंग है। सेकेंड वॉल पेंटिंग मैं आपको अगले वीडियो में बताऊँगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही था। और हाँ, एक बात मुझे और कहनी है कि जो लोग हमें बोलते हैं कि ये सिर्फ पैसों के लिए कर रहा है ऐसा, तो उन पर ध्यान नहीं देना है और आगे चलते जाना है। तो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग एंड बाय।